तो अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? तो उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। तो आप लोग देख सकते हैं ये हमारा रेलवे स्टेशन है। तो ये थोड़ा जैसे जंगल टाइप का है, लेकिन यह पोर्ट पोर्ट के अंदर है। अभी हम जा रहे हैं बाहर और रोड पे जाएंगे, वहाँ पे हमें गाड़ी पिकअप करने। तो हम गाड़ी पे बैठ के फिर जाएंगे अपने स्टॉप पे, वहाँ हमें अपनी बाइक लेने होगी। हमारे बाइक बहुत दूर खड़े हैं, तो पोर्ट के अंदर बाइक नहीं चलते, तो यहाँ पर चलते हैं गाड़ियाँ। उनकी अपनी जो वैन्स होती हैं वो चलते हैं। ये हमारा बिल्कुल कंटेनर है, ये हमारे पोर्ट के कंटेनर हैं। तो ये भी लोड होते हैं और ये हमारा बिल्कुल तो शिप है खड़े हुए हैं। तो यहाँ है हमारे सामने जो है समंदर है और शिप है खड़े हुए हैं। तो ये अभी हम